अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू चैनल। माय नेम इज़ रासिल। तो कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे इंशाल्लाह। और आज हम जो वीडियो देखने जा रहे हैं वो आल्सो इंटरेस्टिंग वीडियो है अबाउट इंडिया आल्सो। उसका टाइटल है टॉप 10 मोस्ट एजुकेटेड स्टेट्स इन इंडिया। तो देखते हैं टॉप 10 कौन से स्टेट हैं इंडिया में जो मोस्ट एजुकेटेड हैं, उसके बारे में देखते हैं वीडियो। और होप कि आप भी बताएंगे आप कौन सी स्टेट से हैं और कौन सी स्टेट एजुकेटेड है, ये तो पहले देख लें। फिर आप ज़रूर बताएं लिटरेसी रेट कौन सी स्टेट का, ये टॉप 10 है, इनसे नीचे कौन कौन से स्टेट हैं, उसके बारे में हमको इंशाल्लाह जानने के लिए ज़रूर कोशिश करेंगे। लेकिन चलिए पहले टॉप 10 देखते हैं। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर, लाइक करके आ जाएँ और वीडियो देखते हैं। लेट्स स्टार्ट। टॉप 10 क्लासिफाई वालों का वीडियो इज द मोस्ट इंपोर्टेंट पिलर फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री। कितना ब्यूटीफुल जगह है, कौन सा जगह है। एट द टाइम ऑफ इंडिपेंडेंस आवर कंट्रीज लिटरेसी रेट वाज जस्ट 12% एंड आवर करंट लिटरेसी रेट इज 74%। 74, देयर आर मेनी स्टेट्स इन इंडिया वेयर द लिटरेसी रेट। ये जगह कौन सी है बताएं प्लीज। बट देयर इज अ रीजन टू बी प्राउड ऑफ आवर कंट्री इंडिया। In the past 10 years, India has achieved some major factors which help us to go some steps up in the list of developing nations. Hello friends and welcome to Classify. In today's video, I am going to tell you top 10 most educated states and union territories in India. Okay, let's go. Number 10 on the list is Andaman and Nicobar Island. The current literacy rate of Andaman and Nicobar Island is 87%. बीच से देखो यार कितना क्लियर है वो। नेक्स्ट ऑन द लिस्ट इज दिल्ली। दिल्ली नंबर 2, नंबर 9 एंड इट इज ऑन नंबर 9 ऑन लिस्ट ऑफ टॉप 10 मोस्ट एजुकेटेड स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज इन इंडिया। द करंट लिटरेसी रेट ऑफ दिल्ली इज 86.34% व्हिच इज 4.64% मोर देन द 2001 सेंसस। बहुत अच्छा है। नंबर 8 इज चंडीगढ़। The literacy rate of Chandigarh recorded in the census 2011 was 86.43%. Chandigarh ka main nahi yakeen tha ke itna higher than data recorded on 2001 census. Next is Pondicherry. The literacy rate of Pondicherry state is increasing very fast. This union territory acquired the 8th position in census 2001, but currently it is on number 7. The current literacy rate of Pondicherry is 86.55%. So first time naam sun raha hu. 5.31% more than 2001 census. Number 6 on the list is Daman and Diu. Earlier, the rank of Daman and Diu was 9th in the list of top 10 most educated states of the country. Jagah kitni pyari hai. Drastic increment in the literacy rate of this state. The current literacy rate of Daman and Diu is 87.07%. Which is 8.89% more than the 2001 census. Good. Number 5 is Goa. Wow. Goa. As for the data of census 2001, Goa got the 4th position in the list of top 10 most educated states of the country. But it has lost its position and came down to the 5th position in a very surprising manner. The current literacy rate of Goa is 87.40%, which is 5.39% more than 2001 census. Okay. Next on the list is Tripura. Tripura has done an exceptional job in bringing itself from rank 3. Tripura kaun sa state hai? State hai? Between the census 2001 to census 2011. State hoga. The current literacy rate of Tripura is 87.35%. Itna beautiful. Which is 13.56%. Number 3, Mizoram. 2001 census. Mizoram. Number 3 on the list is Mizoram. Mizoram slipped down to the 3rd place from the 2nd place in the list of top 10 most educated states. Wow. In the country, the current literacy rate of Mizoram is 91.58%, which is 2.78% more than 2001 census. Number 2 is Lakshadweep. Lakshadweep was at 3rd position, but it has stayed in the 2nd position in the interval of census 2001 to census 2011. The current literacy rate of this state is 92.28%, which is 5.62% more than 2001 census. And number 1 is Kerala. Kerala has never lost its position and it is still holding top position firmly for the decade.
Kerala is clearly the most educated state in our country. Beautiful. The literacy rate of Kerala is 93.91%, yeah, which is 3.05% more than 2001 census. Yeah, zabardast. Kerala is also growing steadily. Growth is behind Kerala in this list should compete dedicatedly with Kerala so that India can earn good position in the world ranking of the most educated countries in the world. That's it for this video. Thank you for spending some time with us. Make sure to like and subscribe so you will never miss a video. Thank you for watching this video and we will see you back tomorrow. Thank you ji. Video takriban andi hai abhi to unki unko like kare. क्लासीफाई वालों को लाइक करें, सब्सक्राइब करें. उन्होंने बहुत अच्छी वीडियो बनाई है और मुझे पहले ही मालूम था केरला के बारे में. मुझे मालूम था कि केरला नंबर वन स्टेट है एजुकेशन और लिटरेसी रेट में नंबर वन है. और मिज़ोरम मैंने फर्स्ट टाइम देखा और बहुत ब्यूटीफुल है. वैसे हिल के ऊपर बना हुआ है, ओनली देखें ऐसे हिल के ऊपर बना हुआ है. बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ब्यूटीफुल, नेचुरल ब्यूटीफुल है. वो उसका ज़्यादा एरिया जो फॉरेस्ट है, जंगल है, ऐसे मैंने सुना है कि उसका जो ज़्यादा एरिया ना वो ज़्यादा एरिया जंगल में है. जंगल है और पब्लिक कम. और तीसरा नंबर मुझे जो सबसे प्यारा लगा ना लक्षद्वीप का बीच इतना ब्यूटीफुल था. और एक दो और थे, मैं सॉरी नाम भूल गया. गोवा आल्सो एंड आल्सो उसमें मैंने फर्स्ट टाइम दो तीन ऐसे स्टेट हैं जिनका मैंने नाम ही नहीं सुना कभी. ऐसे दो तीन स्टेट हैं जिनका मैंने नाम ही नहीं सुना. तो पौंडीचेरी था मे भी उसका भी मैंने नाम ही कभी नहीं सुना था. तो बहुत ज़बरदस्त है. इंडियन लिटरेसी रेट आर गोइंग अप एवरी ईयर. तो बहुत ज़बरदस्त है. केरला वाले तो वैसे ही जो है उनका लिविंग अप स्टैंडर्ड भी अच्छा है, उनका एजुकेशन सिस्टम भी अच्छा है, उनका जो सिविल गवर्नमेंट का वहाँ की जो गवर्नमेंट है वो बहुत अच्छी डेवलपमेंट कर रही है इन एजुकेशन इन आल्सो दैट हेल्थ इशू आल्सो बहुत अच्छा है. वहाँ हॉस्पिटल्स बहुत हैं केरला में. और ऐसे ही सब जगह आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह इम्प्रूवमेंट आएगी. और लिटरेसी रेट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि जब एजुकेटेड होंगे लोग एजुकेटेड होंगे तो वो मुल्क के लिए और अपने लिए कुछ अच्छा कर सकेंगे. जब एजुकेशन इज़ मस्ट, तो मेरे ख्याल में एजुकेशन को सब हर तरह से सपोर्ट करनी चाहिए और हर आदमी तक, हर घर तक एजुकेशन की सहूलत पहुँचनी चाहिए. ईजी एजुकेशन जो है ना वो हर तक गरीब से गरीब आदमी तक भी पहुंचनी चाहिए. और आप भी ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगी वीडियो. आप कौन से स्टेट से हैं, केरला से हैं तो तब भी बताएं, किसी भी स्टेट से हैं तो मेरे को ज़रूर बताएं. और लक्षद्वीप को मैं जल्दी देखूंगा, बहुत सारी रिक्वेस्ट आई है. लक्षद्वीप को भी देखूँगा. गोवा भी देखना है, गोवा भी बहुत प्यारा है. और लक्षद्वीप भी, मिज़ोरम भी देखना है. ये सब स्टेट्स बहुत प्यारी हैं और इंशाल्लाह जल्दी इन पे इनकी वीडियोज़ को देखेंगे. तो चलिए फिर लाइक करें वीडियो को, शेयर करें और सब्सक्राइब तो पहले करें. अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें और अपनी राय ज़रूर बताएं. चलिए फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे. तब तक के लिए इजाज़त दे दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखें. अल्लाह हाफिज़.